ठंडी रात, हल्की हल्की बारिश और एक अकेला बच्चा पार्क की बेंच पर बैठा अपने बैग को कसकर पकड़े हुए, जैसे उसकी पूरी दुनिया बस उसी में सिमट गई हो। उसकी बड़ी मासूम आंखें दूर कहीं देख रही थीं और उसके पास बैठा एक पतला दुबला आवारा कुत्ता, जिसकी आंखों में भी वही तन्हाई झलक रही थी। दोनों निःशब्द थे, पर एक दूसरे की उपस्थिति ही उनके लिए काफी थी। रात के सन्नाटे में वह बच्चा राघव अपनी थकी आंखों को मलते हुए जागा। उसे महसूस हुआ कि उसके पैरों के पास कुछ गर्मी थी। उसने नीचे देखा तो एक भूखा और कमजोर सा कुत्ता उसके पास बैठा था। उसकी आंखों में मासूमियत और उम्मीद थी। राघव ने अपनी जेब टटोली और एक सूखी ब्रेड का टुकड़ा निकाला। धीरे धीरे उसने वह टुकड़ा कुत्ते की तरफ बढ़ाया। कुत्ते ने पहले संकोच किया, फिर धीरे से उसे खाने लगा। राघव के चेहरे पर हल्की मुस्कान आ गई। शायद पहली बार किसी ने उसकी दी हुई चीज को अपनाया था। सुबह की पहली किरणें जब पार्क में फैली, तब राघव को अपने पैरों के पास हलचल महसूस हुई। उसने आंखें खोली तो वही कुत्ता अभी भी वहीं बैठा था। वह अब पहले से थोड़ा ज्यादा नजदीक आ चुका था। उसकी आंखों में अब डर नहीं, बल्कि भरोसा झलक रहा था। राघव ने हल्के से उसके सिर पर हाथ फेरा। तू चला क्यों नहीं गया? उसने मुस्कुराकर पूछा। कुत्ते ने हल्की सी गुर्राहट के साथ अपनी पूंछ हिलाई, जैसे कह रहा हो, अब मैं तेरे साथ ही रहूंगा। राघव और शिरो, उसने कुत्ते का नाम शिरो रख दिया था, अब साथ साथ रहते थे। कभी कभी वे किसी दुकान के बाहर बचा कुचा खाना इकट्ठा करते, कभी सड़क किनारे पानी पीते, लेकिन कुछ लोग उन पर तरस खाते थे। एक दिन जब बारिश हो रही थी, एक दुकान वाले ने दोनों को अपनी दुकान के बाहर बैठने दिया। एक दिन पास की गली में एक बच्चा खेल रहा था कि अचानक वह पानी के खुले नाले में गिर गया। लोग घबरा गए, लेकिन किसी ने कुछ करने की हिम्मत नहीं दिखाई। राघव ने बिना सोचे समझे दौड़ लगाई और शिरो भी उसके साथ कूद पड़ा। राघव ने बच्चे का हाथ पकड़कर खींचा और शिरो ने उसके कपड़े पकड़कर उसे बाहर निकालने में मदद की। बच्चे की मां दौड़कर आई और रोते हुए राघव को गले लगा लिया। वहां खड़े लोगों ने तालियां बजाईं और एक दुकान वाले ने राघव को अपने होटल में काम देने का प्रस्ताव दिया। अब राघव को हर दिन ताज़ा खाना मिलता और शिरो भी अब कमजोर नहीं था। उसकी आंखों में नई चमक थी। रात में जब सब सो जाते, राघव और शिरो छत पर जाकर शहर की रोशनी को देखते। अब हम अकेले नहीं हैं, राघव ने शिरो से कहा। शिरो ने अपनी पूंछ हिलाई, जैसे कह रहा हो, हमेशा साथ रहेंगे। और इसी वादे के साथ उनकी जिंदगी एक नई राह पर चल पड़ी।